कुमारी से हम बात कर रहे हैं। माला कुमारी जी हमारे सामने उपस्थित है। कहाँ घर हुआ आपका? जी सीतामढ़ी जिला। सीतामढ़ी? जी सीतामढ़ी में कहाँ? रेलवे स्टेशन के पास। रेलवे स्टेशन के पास। कहाँ? रेलवे स्टेशन। रेलवे स्टेशन। इधर संवाद में आए हुए हैं। रेलवे स्टेशन क्या घर हुआ? क्या लाभ मिला है आपको सरकारी? अभी तक तो कुछ भी नहीं मिला है। अभी तक 1200 के सैलरी पे काम ही कर रहे हैं हम लोग। बहुत काम करना पड़ता है। क्या काम करते हैं? बैंक से लोन उठवाना पड़ता है। मेरी दीदी लोग को बहुत चीज़ करवाना पड़ता है, लेकिन हम लोग को सैलरी बहुत कम है सर। सैलरी बहुत कम है? बहुत कम है सर। कितना सैलरी है? 1200 रुपया मिलता है हम लोग का महीना। 1200? जी 1200 में क्या हो पाएगा बताइए? 1200 में तो सही में कुछ नहीं हो पाएगा। हम लोग को 10-12 हज़ार महीना सैलरी बढ़ना चाहिए, क्योंकि हम लोग हफ्ते मीटिंग कराना भी पड़ता है, बहुत लिखना भी पड़ता है, बहुत काम मिलता है सर हम लोग को, बहुत ज़्यादा। बताइए उस पर पेट भरने वाला है? इतना कम सैलरी में कैसे इनका पेट भरेगा? 1200 रुपया मात्र इनको सैलरी मिलता है। अब 1200 रुपया में अपने खाएंगे या जैसे बच्चों को खिलाएंगे क्या? जी क्या करेंगे? बच्चे को खिलाएंगे, पढ़ाएंगे, क्या करें? इतना महंगाई बढ़ गया है, हर चीज़ इतना बढ़ गया है। हम लोग काम भी ज़्यादा मिलता है, बहुत ज़्यादा काम मिलता है। बैंक से लोन करवाना, दीदी लोग को बीमा करवाना, बहुत चीज़ करवाना पड़ता है। इसलिए जैसे इनको जो है सैलरी बढ़ना चाहिए। इनका भी कहना यही है कि सैलरी हमारा बढ़ना चाहिए, और सैलरी बढ़ना चाहिए। काम बहुत है और सैलरी बहुत कम है। क्या नाम हुआ आपका? उर्मिला देवी। सुनीला देवी? उर्मिला देवी। उर्मिला देवी। उर्मिला जी, मैं जानना चाहूँगा कि आप क्या जैसे अभी जो है काज कर रहे हैं? हमारा सबके राशन कार्ड ना है, इंदिरा आवास न मिलल, ना कोई सामान्य न सरकारी मिलल है। सरकारी किसी भी प्रकार का लाभ नहीं मिला है। उर्मिला जी, आपकी पति का क्या नाम है? दीपलाल राय। दीपलाल राय जी का जैसे यह पत्नी है। वार्ड नंबर 5। वार्ड नंबर 5। तो वार्ड नंबर 5 से आप लोग जैसे उपस्थित है। क्या आप लोगों को किसी भी प्रकार का कोई लाभ नहीं मिला है? कुछ भी लाभ नहीं मिला, समझ गए ना? आपको? मेरा नाम कंचन कुमारी है, मैं पश्चिमी। एक मिनट, आपका नाम कंचन कुमारी हुआ, इनका नाम कंचन कुमारी हुआ। क्या कहना है आपका, बताइए? घर कहाँ है? घर पश्चिमी नैरा टोला पुनौरा। पश्चिमी नगर टोला पुनौरा। नैरा टोला। नारायण टोला। नैरा टोला है। नैरा टोला। पुनौरा है। वार्ड नंबर 5 से। वार्ड नंबर 5 से है, ठीक है। और क्या आपको सरकारी लाभ मिला है? सरकारी लाभ कुछ नहीं मिला। मेरे को राशन कार्ड भी नहीं है, गैस योजना नहीं है, और नगर नियम भी बन गया है। इनको सरकारी कोई भी लाभ नहीं मिला है, ना गैस मिला है, ना सिलेंडर मिला है, ना जैसे इनको जैसे इंदिरा आवास मिला है, ना जैसे इनको राशन कार्ड बना है। किसी भी प्रकार का सरकारी कोई लाभ इनको नहीं मिला है। क्या आपका पति का क्या नाम हुआ? गोविंद कुमार। गोविंद कुमार इनका पति का नाम हुआ, और वार्ड नंबर 5 के रहने वाली है। आपका नाम? कंचन कुमारी हुआ, ठीक है। इनका किसी भी प्रकार का कोई लाभ नहीं मिला है अभी तक। जैसे ये बच्चा, कै बच्चा है आपको? 2 बच्चा का जैसे माँ बन चुकी है, अभी तक इनको कोई लाभ नहीं मिला है, ठीक है। इन्हीं शब्दों के साथ